बसमीम् असलकुम सदक़े से इलाज उसका नाम डॉक्टर ईसा मरजूथी था शाम का रहने वाला ईसा पेशे के अतबार से तबीब था और दमिश के एक हस्पताल में काम करता था अचानक उसकी तबीयत ख़राब हो गई और उसको हस्पताल में दाखिल करा दिया गया चेकअप के दौरान मालूम हुआ कि उसे कैंसर का मोजी मर्ज़ लग चुका है उसके साथ ही डॉक्टरों ने इलाज शुरू किया डॉक्टरों की एक टीम ने इस केस पर पूरी तवज़ो दी उसकी तिबी रिपोर्टें उसके सामने थीं मर्ज़ मुसलसल बढ़ रहा था बोर्ड की राय के मुताबिक वो महज़ चंद हफ़्तों का मेहमान था डॉक्टर ईसा ख़ुद नौजवान था उसकी अभी शादी भी नहीं हुई थी तहाँ मंगनी हो चुकी थी उसकी मंगेतर से लोगों ने कहा तुम्हें मंगनी तोड़ देनी चाहिए क्योंकि तुम्हारा होने वाला खाविंद कैंसर का मरीज़ है मगर उसने सख्ती से इनकार कर दिया उधर डॉक्टर ईसा ने नबी करीम सल्लल्लाहु सल वसलम की हदीस पर रखी थी अपने मरीजों का इलाज सदके से करो एक दिन वो वा मा, मायूसी के आलम में बैठा था कि उसे अचानक मस्कूरा हदीस याद आ गई वो इसके अल्फाज पर गौर करता रहा सोचता रहा फिर अचानक उसने सर हिलाया और बोल उठा क्या यह हदीस सही है अगर सही है तो फिर मुझे अपने मर्ज़ का इलाज सदक़े के ज़रिए ही करना चाहिए क्योंकि दुनियावी इलाज बहुत कर चुका और बहुत हो चुका उसको एक ऐसे घराने का इन था जिसका सरबरा वफात पा चुका था और वो नहायत कसम पुरसी की ज़िंदगी गुजार रहे थे बीमारी के दौरान उसकी जमाशुदा पूंजी भी ख़र्च हो चुकी थी तहम जो मामूली रकम मौजूद थी उसने अपने एक करीबी दोस्त की वसात से उस घराने को अरसा कर दी उन पर सारे किसे को वाजा कर दिया कि वो इस सदक़े के ज़रिए अपने मर्ज़ का इलाज करना चाहता है लिहाजा मरीज़ के लिए शिफा की दुआ करें चनाचे अल्लाह के रसूल सल्ला वसलम की हदीस सच साबित हुई और वह बतदरी तंदुरुस्त होता गया एक दिन वो डॉक्टरों के बोर्ड के सामने दोबारा पेश हुआ उसके इलाज पर मामूर डॉक्टर हैरान और शशतर रह गए कि इसकी रिपोर्टिंग उसकी मुकम्मल सेहतियाबी का ऐलान कर रही थी उसने बोर्ड को बताया कि मैंने रसूल अल्लाह अलैहि वसल्लम की हिदायत के मुताबिक इलाज किया है वो अब मुकम्मल तंदरुस्त था उसने डॉक्टरों को बताया कि बिलाशुबा शुबा तकदीर पर यकीन रखता हूँ और इसका यह भी मफहूम नहीं कि ज़ाहरी इसबाब ना किए जाएँ और डॉक्टरों से बीमारी की सूरत में रुझू न किया जाए मगर हदीस रसूल दुरुस्त है बिला एक ऐसी ज़ात मौजूद है जो बग़ैर किसी दवा के बीमारों को सेहत अदा कर सकती है